कुकर आए थे दुकान पे। पहले तो मैं देख रही थी कैसे इन्होंने कैसे गिराया, मेरे को तो ये समझ में नहीं आ रहा है। एक तो ये पूरा डैमेज हो रखा है, पूरा यहाँ पर पूरा टेढ़ा मेढ़ा हो रखा है। भैया आए थे पूरा टेढ़ा मेढ़ा रखा है। मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा कैसे खाना बनाया और कैसे गिराया। मेरे से तो हो नहीं पाएगा, जो मैकेनिक होगा वही कर पाएगा। मैं तो बहुत कोशिश करी, मेरे तो सीधा ही नहीं हो पाएगा भाई, पता नहीं कैसे गिराया। मेरे को तो यही समझ में नहीं, बंद ही नहीं हो रहा। चलिए ये तो कल मैकेनिक ही करेगा, मेरे से तो नहीं हो पाएगा भाई। ठीक से तो रखना चाहिए। उन्होंने क्या किया, कैसे गिराया, क्या की लड़ाई की इसके साथ, पता नहीं क्या किया। कुकर की शेप तो